हेलो दोस्तों, ये देखो हमारे किसान भाई ने, ये छोटे किसान भाई हैं हमारे। इन्होंने पालक, मेथी, धनिया बोया था बेचारों ने। बट पानी के बिना तो खेती सूखी जा रही है, बेचारे बहुत परेशान हैं। इन्हें कोई पानी देने को तैयार नहीं है भाई। इनकी समस्या का क्या हो, कमेंट करके बताएं।